तो हेलो गाइस, आप लोगों को फूड रिएक्शन में स्वागत करता हूँ। देख सकते हो चाइनीज़ सुअर को कैसे खा रहा है। लगता है कि ये ज़िंदगी में कुछ खाया भी नहीं होगा। अभी इसको कौन बना के देता है मालूम नहीं, या खरीद के खाता है। मानना पड़ेगा, ऐसे जंगली सुअरों से बच के रहे। कभी मेहमान मत बुलाए, नहीं तो बाहर का खाना ख़त्म कर दे।